चलो भाई, यहाँ से हमारी पीसी बिल्डिंग स्टार्ट। अरे भाई रोको, यहाँ से वीडियो स्टार्ट नहीं होती, एंड होती है। ये हमारा कार्ड है, ये हमारा मदरबोर्ड है और ये हमारी असेंबलिंग हो रही है। इस वीडियो को स्पॉन्सर किया गया। और भाई किसी ने स्पॉन्सर नहीं किया यार, ऐसी ऐसी बनेगी यार, छोड़ो। तो वन चलो भाई, यहाँ से हमने इसका गिलास उतार दिया जो कि बहुत नाजुक है। इसके बाद इसके अंदर बोर्ड की फिटिंग होगी। इस वीडियो के आखिर में हमारी पूरी इन्फॉर्मेशन है, कहाँ हमारी शॉप है और इसका पता जो भी है आपने देखना हो तो आखिर तक ज़रूर देखें वीडियो को। अब यहाँ से इसके कुंडे लगेंगे, मेरा मतलब कि वायरिंग होगी। ये सिस्टम की वायरिंग हो चुकी है, अब इसमें सप्लाई लगाएंगे हम यहाँ से। आप ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। और Hello, welcome to my YouTube channel, guys. Today I am going to make a new video, so please whatever. Please I want to reach 1 million likes. So please yes, yes. Okay, thank you. अब प्रोसेसर की बारी है, यहाँ से हम लगाएंगे इसके अंदर प्रोसेसर। यहाँ से मदरबोर्ड प्लस प्रोसेसर लग चुका है और प्लस फैन भी लग चुका है, तो अच्छा खासा रेडी हो चुका है। भाई व्यूअर्स को पता है यार, क्यों इतना बोल रहे हो? गजब बेइज्जती है। यहाँ से सिस्टम पूरा तकरीबन रेडी हो चुका है। अब इसमें हम ऑन करेंगे। हमारा सिस्टम बिल्कुल परफेक्शन के साथ रेडी है। भाई क्या हमारा हमारा लगा के रखा है, तुम्हारा थोड़ी है, मेरा कब सिस्टम है। एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। क्या देखना पड़ रहा है, अच्छा है मैं अंधा हूँ। ये हमारी W11 रेडी हो चुकी है। ये हमने कार्ड लगाया, मदरबोर्ड लगाया और ये प्रोसेसर लगाया, रैम्स लगाई और M2 लगाई। अगर आपने भी कुछ लेना हो, जैसे कि सिस्टम हो, लैपटॉप हो, तो ये हमारी शॉप का बिल्कुल चैनल के ऊपर ही कार्ड लगा हुआ है, इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, उस पर नंबर लिखा हुआ है, व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं।
और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो शेयर करें, लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।